हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब सही होंगे। मैं रवील भारद्वाज नॉर्थ इंडिया फार्मा से अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, सर्दियां आ गई हैं और सर्दियों में जिस बीमारी से सबसे ज़्यादा वास्ता पड़ता है वो है कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी जुकाम। ये श्वसन तंत्र यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड एक बीमारी है। ये एक वायरल डिजीज़ है जो हमारे नाक और गले में इन्फेक्शन करती है। ये अपना शिकार किसी को भी बना लेती है, छोटे बच्चों को, बूढ़ों को और तो और यहाँ तक कि यंगस्टर्स को भी बना लेती है। पर राहत की बात यह है कि ये जानलेवा बीमारी नहीं है। इसका जो वायरस है वो 7 से 10 दिन तक ही ज़्यादा परेशान करता है। ये बीमारी एक दूसरे से फैलती है। अगर आपके आसपास किसी को जुकाम है तो आपको भी हो सकता है। इससे बचने के लिए आप अपने फेस को मास्क या रुमाल से ढक कर रखें। अब बात करते हैं इसके लक्षणों की यानी कि सिम्टम्स की। शुरुआत में तो आपको छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। जैसे जैसे ये बढ़ने लगता है आपकी नाक से पानी भी निकलने लगता है और जैसे जैसे ये और बढ़ता है आपकी नाक बंद भी होना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से आपको सांस लेने में भी तकलीफ़ होती है। इसके साथ साथ आपको सिर दर्द, बुखार और बॉडी पेन या शरीर टूटने भी लगता है। बेसिकली ये ड्रॉपलेट से फैलता है। जिनको भी जुकाम होता है वो जितनी बार भी खांसते हैं या बात करते हैं तो उस समय उनके मुंह से कुछ ड्रॉपलेट्स बाहर आते हैं। उस ड्रॉपलेट्स के बाहर आने के साथ साथ वो वायरस भी बाहर आता है और अगर आप वहाँ पर मौजूद हैं तो ये वायरस आपके सांस जब आप अंदर लोगे तो ये वायरस भी आपके सांस लेने के साथ साथ ही अंदर चला जाएगा और आपको भी बीमार कर देगा। तो ये थे सिम्टम्स। अब बात करते हैं इसके इलाज के बारे में। आयुर्वेद को इसके इलाज में बहुत ही अच्छा माना गया है क्योंकि आयुर्वेद के साइड इफ़ेक्ट्स ना के बराबर होते हैं। इसलिए मैं एक जो औषधि बताने जा रहा हूँ वो है कफ्रोन फोर्ट, जो कि सर्दी, जुकाम, खांसी और सांस लेने की तकलीफ़ को ठीक करता है और आपके इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है। कफ्रोन फोर्ट को बनाने में काफ़ी जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल की गई है, जैसे कि पिपली, वसाका, हरिद्रा, कत्था, पुदीना सत्व, लवण और टंकण भस्म आदि जैसी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है, जो कि कफ, कोल्ड और फीवर को ठीक करता है और साथ के साथ ही हमारे इम्यून सिस्टम को भी बढ़ाता है ताकि आप स्वस्थ रह सकें। तो दोस्तों, सर्दियों में थोड़ी सी सावधानी रखिए और स्वस्थ रहें। तो मिलेंगे हम एक अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। धन्यवाद।